हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। चलिए शुरू करते हैं आज का नया वीडियो। तो ये वीडियो जो है वो है MI के बैंड 4 के ऊपर। ये बैंड मैं अपनी सिस्टर के लिए बर्थडे गिफ्ट लेकर आया हूँ। तो अभी मैं इसका अनबॉक्सिंग आपको दिखाऊंगा और इसका यूज़ कैसे करना है आपको और इसको कैसे सेटअप करना है, ये सब हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो मेरे साथ देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम कर रहे हैं इसकी अनबॉक्सिंग। जैसा कि मैंने बताया कि ये MI का जो बैंड है वो मैं अपनी सिस्टर के लिए लेके आया हूँ। तो ये जो अनबॉक्सिंग है वो मैं अपनी सिस्टर से ही करवा रहा हूँ। तो ये देखिए, ये इसकी अनबॉक्सिंग अभी कर रही है। ये पहले मना कर दी थी कि ये क्यों लेके आया तू मेरे लिए। तो फ़िलहाल मैंने बोला कि ये तेरा बर्थडे गिफ्ट है, तो इसको यकीन नहीं हुआ कि ये मैं इसके लिए लेके आया हूँ। तो अभी फ़िलहाल ये अनबॉक्सिंग कर रही है। ये देखिए इसके अंदर क्या है। ये हमारा बैंड है। ये बैंड कुछ इस तरह से दिखता है। ये फुल पैकिंग में है और ये मैं MI के शोरूम से लेकर आया हूँ। फ़िलहाल इसमें बैटरी है लेकिन वो थोड़ी कम है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ये अभी ऑन है, इसमें बैटरी है फ़िलहाल। और इसके साथ आई है ये केबल। ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की केबल है। ये इसकी चार्जिंग के लिए है। ये यहाँ इससे हम इसको ईज़िली चार्ज कर सकते हैं। और ये जो मटेरियल है वो काफ़ी अच्छा है और ये बैंड बहुत ही अच्छा है लुक वाइज भी। और अभी मैं इसको सेटअप करूँगा, तो आप देखते रहिए कि हम इसको कैसे सेटअप करते हैं। तो फ़िलहाल मैं इसको अपनी सिस्टर के मोबाइल से ही कनेक्ट करूँगा, तो उसके लिए मुझे अपने सिस्टर का मोबाइल लेना पड़ेगा। तो अभी देखिए कि इसमें ये जो है कलर डिस्प्ले के साथ आता है और इसकी जो क्वालिटी है, कलर क्वालिटी और इसकी जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। फ़िलहाल मैं आपको अभी इसकी कुछ ये दिखा रहा हूँ, ये चीज़ें जो कि आप देख रहे हैं। ये देखिए, अब हम आपको इसको थोड़ा अलग करके दिखाएंगे और आपको दिखाएंगे कि हम इसको कैसे सेटअप कर सकते हैं। ये मैंने अपनी सिस्टर का मोबाइल लिया है, तो अभी हम इसको सेटअप करेंगे अपने मोबाइल से। तो ये देखिए, इसको सेटअप करना मुझे नहीं आता था लेकिन मैंने ट्राई किया और फिर मैंने धीरे धीरे इसको ईज़िली सेटअप कर दिया। फ़िलहाल हम इसको अपनी ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या कुछ होता है। ये देखिए, हमने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर रखा लेकिन अभी कुछ नहीं हुआ है, ये कनेक्ट नहीं हुआ है। तो हमें फिर मैंने इसका जो मैनुअल दे रखा है वो पढ़ा। उसमें लिख रखा था कि हमें एक MI की फिट ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। उसकी हेल्प से हम इसको ईजिली कनेक्ट कर सकते हैं अपने MI बैंड से। तो फ़ोन को अगर आपको अपने बैंड से कनेक्ट करना है तो आपको सबसे पहले उसमें फिट ऐप, जो MI की फिट ऐप है, उसको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो हमें MI की फिट ऐप डाउनलोड करनी है। तो ये देखिए, हमें उसे अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है। इस तरह से इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद हम इसको अपने बैंड से कनेक्ट करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी ये MI की जो फिट ऐप है वो डाउनलोड हो रही है। अभी फिर ये इंस्टॉल हो जाएगी मोबाइल में। यहाँ पे QR कोड भी रखा है, यहाँ से भी आप इसको स्कैन करके MI फिट ऐप को सर्च कर सकते हैं और उसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये देखिए, इंस्टॉलिंग हो रही है इसमें। और फिर उसके बाद हम इसको इससे पेयर करेंगे अपना जो बैंड है। इस ऐप के थ्रू हम अपने बैंड को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं ईजिली। जैसा कि आप देख ही रहे हैं, ये इंस्टॉलिंग होने में कुछ थोड़ा टाइम लग रहा है। अभी ये आपके सामने है, ये जैसे कि आपको दिख रहा है, ये इंस्टॉलिंग हो रही है। मैं आपको सारी चीज़ें बिल्कुल दिखाने जा रहा हूँ ताकि आपको ईज़िली समझ आ जाए कि आपको कैसे इसको अपने मोबाइल से कनेक्ट करना है। ये देखिए, मोबाइल की ये जो MI की फिट ऐप है वो हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम इसको करेंगे ओपन। ये जो मोबाइल है थोड़ा मेरी बहन का, ये उसका बेबी, उसने थोड़ा इसको करेक्ट कर रखा है, तो इसकी जो डिस्प्ले है वो थोड़ी कम काम कर रही है फ़िलहाल। तो अभी मैं इसको ओपन करूँगा और ये हो गई है ओपन। ये देखिए, अब हम इसको अपने ये जो हमारी अकाउंट होता है गूगल अकाउंट, उससे हमें इसको लॉगिन कर लेना है। फिर उसके बाद ही ये
हमें अपनी इसमें डिटेल भरनी पड़ेगी। तो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको क्या क्या करना है। नेक्स्ट स्टेप ये देखिए, अब हमें इसको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है। उस अकाउंट में अपना नाम, अपने डेट ऑफ बर्थ, अपना हाइट, अपनी वेट, ये सब डालकर इसको सेव कर लेना है। जैसा कि आप देख ही रहे हैं, इसमें पहले हम अपनी जो हमारी ये देखिए कंट्री है वो हमने सेलेक्ट की। अब हम इसको एग्री कर देंगे और फिर इसके बाद हम इसको अपने जो हमारा बैंड है उससे कनेक्ट कर लेंगे। तो फ़िलहाल हम इसको कर रहे हैं एग्री, जो जितनी भी टर्म है उसको एग्री करके कर देंगे नेक्स्ट। फिर उसके बाद हमारे पास आएगा कि हमें इसमें अपना नाम और अपना जो हाइट, वेट और अपनी जो और इन्फॉर्मेशन है वो हमें इसको डालनी है और उसको सेव कर लेना है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये देखिए। तो दोस्तों हमारी जो MI Fit ऐप है वो हमने प्रॉपर्ली इंस्टॉल कर ली है और उसकी सेटिंग कर ली है। जो हमारी टर्म कंडीशन थी वो हमने एग्री कर ली है। अब हम इसके अंदर जो परमिशन होती है वो हमें अलाउ करनी है। जैसे लोकेशन हुई, हमारी फ़ोटो वीडियो की जो हमें परमिशन देनी होती है वो हमें इसको अलाउ करना होगा। और अभी देखिए हम लोकेशन को ऑन करके इसको परमिशन दे रहे हैं। तो हम अब अपना बैंड सर्च करेंगे और ये देखिए सर्च होना स्टार्ट हो गया है। तो हमें इसके लिए क्या करना है, हमें अपना जो बैंड है वो हमें अपने मोबाइल के पास लेकर आना है। और उसके बाद ये जो हमारा मोबाइल है ये इसको ईज़िली सर्च करेगा और इस ऐप के थ्रू हम इसको ईज़िली कनेक्ट कर सकते हैं अपने बैंड को अपने मोबाइल से। तो देखिए जैसे कि आप देख रहे हैं, ये जो बैंड है वो हमारा इससे पेयर होने में थोड़ा टाइम ले रहा है। अभी हम वेट करेंगे और देखेंगे कि ये कितना टाइम ले रहा है। फ़िलहाल अभी ये कनेक्ट होने में टाइम ले रहा है। ये अभी सर्च भी नहीं किया इसने अभी। ये देखिए, अभी ये सर्च होगा। हमारे ब्लूटूथ लोकेशन सब ऑन है। अभी ये नहीं हुआ है सर्च, तो हम दोबारा ट्राई करेंगे। ये देखिए अभी भी सर्च नहीं हुआ है, तो हम आगे देखेंगे। फाइनली ये जो हमारा बैंड है वो कनेक्ट हो गया है और ये देखिए इसमें प्रोसेसिंग चल रही है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, और ये अपडेट हो रहा है। हमें अपना जो बैंड है वो मोबाइल के पास ही रखना है ताकि ये ईज़िली अपडेट हो जाए और फ़ोन से फुली कनेक्टेड हो जाए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये अभी अपडेट हो रहा है। तो जितनी भी इंफॉर्मेशन है हमारी इसकी ऐप के थ्रू हमारी अपडेट हो जाएंगी, फ़ोन से कनेक्ट हो जाएंगी, सिंक्रोनाइज हो जाएगा ये ईज़िली पूरा बैंड हमारा फ़ोन से। और उसके बाद हम जितनी भी हमारी नोटिफिकेशन है वो हम इस पर चेक कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये हमारा जो बैंड है वो मोबाइल के बिल्कुल पास रखा है और ये हाफ से ज़्यादा अपडेट हो चुका है। फ़िलहाल हम आपको अब दिखा रहे हैं कि ये हम कैसे इसको अपडेट करेंगे। और अब मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके साथ जो इसका जो चार्जिंग पोर्ट है वो कुछ इस तरह से दिखता है। ये MI की ब्रांड का है और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। इससे आप अपने बैंड को ईज़िली चार्ज कर सकते हैं और किसी भी USB चार्जर के साथ। तो दोस्तों फाइनली जो हमारा बैंड है वो हमारे फ़ोन से अभी फुल्ली कनेक्टेड होने वाला है। ये देखिए ये हो चुका है। अब इसके जो रिसोर्सेज हैं, इसकी फर्मवेयर हैं, वो इससे अब कनेक्ट होंगी अपने फुल्ली। जो इसका सॉफ्टवेयर है वो हमारी ऐप के थ्रू ईज़िली हमारे
फ़ोन से सिंक्रोनाइज हो जाएगा। और उसके बाद हम अपने फ़ोन से इसकी जो सेटिंग है वो ईज़िली चेंज कर सकते हैं। और हम देख सकते हैं अपने फ़ोन में कि इसके अंदर जो हार्ट रेट है, हमारा कैलोरी बर्न है और हमारे जो स्टेप हैं वो हम अपने फ़ोन में ईज़िली देख सकते हैं। तो ये जो इसका सॉफ्टवेयर है वो अब हमारे फ़ोन में अपडेट हो रहा है और जो हमारा बैंड है वो अब इसके साथ फुल्ली सिंक्रोनाइज होने वाला है। तो जो इसकी फर्मवेयर है जो हमारे फ़ोन के अंदर अभी अपडेट होगी, ये देखिए अभी अपडेट हो चुका है। अब इसकी अपडेटिंग चल रही है फर्मवेयर की। तो अभी देखते रहिए कितनी देर लगेगी। काफ़ी टाइम के बाद, लगभग 5 मिनट के बाद, ये जो हमारी फर्मवेयर है वो अपडेट होने वाली है। ये देखिए हो चुकी है ये अपडेट और हमारा जो बैंड है वो फुल्ली सेटअप हो चुका है। अब हम इसमें ईज़िली अपना टाइम वगैरह देख सकते हैं और जितनी भी हमारी इसमें एक्टिविटी हैं जो बैंड के साथ हमें मिली हैं वो हम देख सकते हैं और ऐप के थ्रू हम उसको ईज़िली मॉनिटर कर सकते हैं। तो आप देखिए कि अब हम इसमें क्या कुछ देखेंगे जो हमें यूज़फुल है। तो दोस्तों आप अपने डिस्प्ले कैप्सूल को अपने बैंड से ईज़िली अलग कर सकते हैं। अब मैं आपको इसको चार्ज करके दिखाऊंगा। दोस्तों मैंने जो इसके साथ जो इसका चार्जिंग पोर्ट आया था उसको फिट कर लिया है बैंड के साथ और मैंने उसको लगा दिया है अपने जो हमारा USB चार्जर है उसके साथ। तो ये देखिए चार्जिंग होना स्टार्ट हो गया है। अब इसको हम चार्जिंग के लिए छोड़ देते हैं। तो दोस्तों फाइनली 2 घंटे के बाद जो हमारा बैंड है वो फुली चार्ज हो चुका है। अब हम इसके अंदर देखेंगे कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें यूज़फुल है। तो ये जो डिस्प्ले है ये कलर डिस्प्ले है और ये फुली टच है और इसके अंदर जो आप देख सकते हैं वो अपनी मोबाइल की नोटिफिकेशन देख सकते हैं। आप यहाँ अपना अलार्म सेट कर सकते हैं, यहाँ आप म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ से आप अपनी स्टॉप वॉच भी देख सकते हैं और अदर जो भी आपकी डिवाइस है वो आप यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। जैसे कि अपना मोबाइल आप भूल चुके हैं तो अपना मोबाइल को ईज़िली यहाँ से फाइंड कर सकते हैं अपने बैंड के थ्रू। इसमें आपको वेदर की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और यहाँ से आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन, वेदर, यहाँ से आप अपने स्टेप देख सकते हैं, यहाँ से आप हार्ट रेट भी आप अपना चेक कर सकते हैं और आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपने कितने स्टेप चले हैं, कितना आपका कैलोरी बर्न हुआ है, कितने आपने स्टेप चले हैं। ये सब आप अपने बैंड पर भी देख सकते हैं और आप चाहें तो अपनी जो मोबाइल में MI फिट ऐप उस पर भी देख सकते हैं। ये देखिए इसके अंदर ये सुपर AMOLED कलर डिस्प्ले है और ये वाटरप्रूफ भी है। और अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आप अपने मोबाइल में जो MI की फिट ऐप है उसके थ्रू आप इसको कैसे मॉनिटर कर सकते हैं और कैसे इसकी सेटिंग चेंज कर सकते हैं। तो जैसा कि ये आप दिख रही है ऐप, इसको हमने ओपन किया है। ये देखिए अब यहाँ ये इससे कनेक्ट हो जाएगी, ये हो रही है कनेक्ट जैसे कि आपको दिख ही रहा है। अब हम इसको अपने बैंड से कनेक्ट करके देखेंगे कि हम इसमें क्या क्या चेंजमेंट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ ऊपर अभी मैं आपको इसकी जो डिस्प्ले है उसको चेंज करके दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने जो डिस्प्ले है उसको चेंज कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ से हम इसकी सेटिंग चेंज कर सकते हैं। ये ऊपर दिखा रहा है आपको कि इसकी जो डिस्प्ले है वो आपको कैसी चाहिए। तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा यहाँ पे बैंड की डिस्प्ले सेटिंग में और यहाँ से आप कोई भी अपना जैसा चाहे वैसा आप अपनी जो बैंड की डिस्प्ले है वो चेंज कर सकते हैं यहाँ से ईज़िली। यहाँ काफ़ी अच्छे जो ये डिस्प्ले दे रखी हैं आपको, ये काफ़ी ज़्यादा दे रखी हैं और काफ़ी अच्छी दे रखी हैं। जैसा आप चाहें वैसे आपको इस पे डिस्प्ले लगा सकते हैं अपने में। यहाँ से आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी और इसको सिंक्रोनाइज़ करना पड़ेगा अपने बैंड से। तो ये देखिए ये अभी सिंक्रोनाइज़ हो जाएगा तो आपके बैंड पे जो डिस्प्ले है उस पर दिख जाएगा कि ये सिंक्रोनाइज हो रही है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये इस तरह से सिंक्रोनाइज होगी और जब वहाँ प्रोसेसिंग पूरी हो जाएगी, फ़ोन मोबाइल में आपको दिख रहा है कि प्रोसेसिंग चल रही है, वहाँ प्रोसेसिंग पूरी होने के बाद जो हमने सेलेक्ट की है डिस्प्ले जो अपने बैंड के लिए, वो हमारे बैंड की डिस्प्ले आ जाएगी वहाँ पर। तो देखिए आप ये जैसा आप देख पा रहे हैं ये अभी फुल्ली
सिंक्रोनाइज होने वाली है, ये हो चुकी है। और ये देखिए सेम डिस्प्ले जो हमने सेलेक्ट की थी वो हमारे बैंड के ऊपर आ चुकी है। इस तरह से आप अपने बैंड पर जो चाहे वो डिस्प्ले ला सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब मैं आपको ये जो बैंड है इसको दिखाऊंगा अलग करके। फ़िलहाल मैं आपको हार्ट रेट की जो सेंसर है वो दिखा रहा हूँ। ये हार्ट रेट देखिए, ये जो ग्रीन लाइट है वो हमारी ब्लिंक होनी शुरू हो जाती है जैसे ही हम हार्ट रेट को ऑन करते हैं। तो मैं आपको अपना हार्ट रेट दिखाऊंगा। फ़िलहाल आप ये देखिए कि ये कैसे वर्क कर रहा है। तो जैसे ही हम अपने जो बैंड में हार्ट रेट चालू करते हैं तो नीचे जो ग्रीन लाइट है वो हमारी ब्लिंक होना शुरू कर देती है और वो हमारे हार्ट रेट को, हार्ट बीट है जो, उसको काउंट करती है। तो देखिए हम यहाँ से अपना म्यूजिक कंट्रोल भी कर सकते हैं। अपने जो हमारा म्यूजिक है, जो हमारा इसके मोबाइल के अंदर जो म्यूजिक होता है उसको हम यहाँ से इजीली कनेक्ट कर सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। अब मैं आपको अलग करके दिखा रहा हूँ ये बैंड। ये देखिए ये इस तरह से ईजिली हमारा अलग हो जाता है। और अगर आप चाहें तो इसको चार्ज कर सकते हैं। ये देखिए अब मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे हमारे ये जो चार्जिंग पोर्ट है इसके अंदर लगता है। ये कुछ इस तरह से हमारा जो हम बैंड का जो कैप्सूल है इसको इस तरह से लगाना है, बिल्कुल ईजिली से ये लग जाएगा। और ये हमारा जो हमारा USB चार्जर है उसके अंदर लगा देना है और हम इसको ईजिली चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था इसका अनबॉक्सिंग और इसकी जो सेटअप है वो कैसे करनी है आपको, और आप कैसे इसको अपने मोबाइल से कनेक्ट करके अपने जो हमारी EMI की जो ऐप है उसके अंदर उसको मॉनिटर कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है और काफ़ी अच्छा है हमारी डेली लाइफ में यूज़ करने के लिए। तो ये मैंने अपनी सिस्टर के लिए लाया हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने इसकी जो आपको सेटअप दिखाया है वो काफ़ी कुछ टाइम बाद ये सेटअप हुआ है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।